मंडी जिला में बुधवार को बाहरी राज्यों से आए लोगों के सैंपल लिए गए। ये रिवाल्सर और सुंदरनगर में क्वारंटीन किए थे। रिवाल्सर में 2 सेंटरों से 25 लोगों के सैंपल लिए गए। वहीं सुंदरनगर में बुधवार को संस्थागत क्वारंटीन सेंटरों में 8 लोगों के सैंपल लिए जा चुके हैं। बुधवार को ही यहां पुणे से आई एक महिला के सैंपल लिए गए। एसएमओ सुंदरनगर चमन सिंह ठाकुर ने बताया कि इस महिला को खांसी है, इसलिए एहतियात के तौर पर इसका सैंपल लिया गया है। दिव्य हिमाचल टीवी के लिए रिवाल्सर से लक्ष्मी दत्त शर्मा और सुंदरनगर से जसवीर सिंह की रिपोर्ट।